अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल्ला कंस्ट्रक्शन की तरफ से आज हम आपको लेके चलते हैं अब्दुल्ला कंस्ट्रक्शन के हेड ऑफिस में, जहां पर आज हमारे सीईओ मौज़म अली ख़ान साहब और हमारे डायरेक्टर मोहम्मद अजमल बट साहब की क्लाइंट के साथ मीटिंग अरेंज है। आप देख सकते हैं कि मीटिंग जारी है और इनमें हम अपने क्लाइंट को मुकम्मल कंस्ट्रक्शन प्लान के बारे में ब्रीफ़ कर रहे हैं ताकि क्लाइंट की तमाम रिक्वायरमेंट्स को पूरा किया जा सके। तो आप देख सकते हैं हमारे क्लाइंट भी मौजूद हैं, हमारे डायरेक्टर साहब भी मौजूद हैं और हमारे सीईओ साहब भी मौजूद हैं। और यहाँ पर हम आपको दिखाएं कि क्लाइंट को फ़िज़िकल साइट का विज़िट कराया जा रहा है ताकि मटेरियल की कंस्ट्रक्शन की क्वालिटी को चेक करवाया जा सके। हम आपको पहले भी आगाह कर चुके हैं कि हमारे अब्दुल्ला कंस्ट्रक्शन में हम A+ क्वालिटी की मटेरियल यूज़ करते हैं, जो कि हमारी अव्वल तरजीह है, तो ताकि हमारी भी कंस्ट्रक्शन में, हमारे प्रोजेक्ट्स में किसी भी किस्म की कोई कमी पेशी नज़र ना आए। तो इसी वजह से ये इदारा जाना जाता है अपनी तो अब आपको दिखाते हैं हमारे सीईओ मौज़म अली ख़ान साहब ऑनगोइंग प्रोजेक्ट की ब्रीफिंग दे रहे हैं क्लाइंट को। ये हमारी सिल्वर सिटी की एक साइट है जहाँ पर हम 5 मरला के फुली फर्निश विला तैयार करके दे रहे हैं। तो ये हमारे सीईओ साहब उनको ब्रीफिंग दे रहे हैं, मुकम्मल साइट का व्यू आपको भी दिखाते हैं। ये एक सिल्वर सिटी है जो कि एक बहुत अच्छी सोसाइटी बनने जा रही है। तो ये हमारे डायरेक्टर मोहम्मद अजमल बट साहब 5 15 विलाज की साइट की ब्रीफिंग देते हुए और ये हमारे सीईओ मटेरियल की क्वालिटी चेक करवा रहे हैं, ब्रिक मटेरियल की क्वालिटी चेक करवा रहे हैं। और मज़ीद काम की सफाई और क्वालिटी चेक करवाने के बाद हमारे जो क्लाइंट हैं तमाम चीज़ों को जायज़ा लेने के बाद बहुत मुतमईन नज़र आए हैं। तो और उन्होंने अपने घर की कंस्ट्रक्शन के लिए हमारे साथ एग्रीमेंट साइन कर लिया है। और आप भी इसी तरह A+ क्वालिटी के मटेरियल यूज़ करने के लिए, तो आप भी आला क्वालिटी के काम करवाना चाहते हैं तो अभी फ़ोन उठाएं और कॉल करें। नीचे हमारा नंबर दे दिया गया है। और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम अपने तमाम प्रोजेक्ट्स की डिटेल आपको साथ साथ फराहम कर सकें और तमाम प्रोजेक्ट की डिटेल आपके साथ शेयर कर सकें। अल्लाह हाफ़िज़, शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा।